और जंगल की कहानी। घना हरा भरा जंगल था। उस जंगल में कई जानवर रहते थे। शेर, हाथी, हिरण, खरगोश और बहुत सारी रंग बिरंगी चिड़ियां। उन्हीं में से एक थी छोटी सी चिड़िया जिसका नाम था चिट्टी। चिट्टी बहुत खुशमिजाज थी। उसे गाना और नई जगह देखना बहुत पसंद था। लेकिन एक दिन वह उड़ते उड़ते रास्ता भूल गई और जंगल के बहुत अंदर चली गई, जहां बड़े बड़े और डरावने जानवर रहते थे। उसे बहुत डर लगा। वह एक पेड़ की डाल पर बैठकर रोने लगी। मैं घर कैसे जाऊंगी? उसी पेड़ के नीचे एक बूढ़ा हाथी खड़ा था। उसने चिड़िया की आवाज सुनी और पूछा, तुम क्यों रो रही हो छोटी चिड़िया? चिट्टी ने सारी बात बता दी। हाथी ने मुस्कुराकर कहा, डरो मत, यह जंगल दोस्ती का जंगल है। यहां कोई तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाएगा। फिर हाथी ने अपने दोस्त बंदर को बुलाया। बंदर बहुत चालाक था। वह पेड़ों पर कूद कूद कर रास्ता पहचानता था। उसने आसमान में उड़ती चिट्टी को सही दिशा दिखा दी। रास्ते में हिरण ने उसे मीठे फल दिए और तोता ने उसे रास्ता बताया। थोड़ी देर में चिट्टी अपने घर के पास पहुंच गई। वह बहुत खुश हुई और बोली, जंगल के सभी जानवर कितने अच्छे हैं। असली ताकत दोस्ती में है। उस दिन के बाद चिट्टी और जंगल के सभी जानवर अच्छे दोस्त बन गए।